हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दुर्गा प्रिंसेस। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी सर्दी और ज़ुकाम से बचने के लिए एक देसी नुस्खा, देसी दवाई जो हमें अपने बच्चों को देना चाहिए, जिससे उन्हें सर्दी और ज़ुकाम में फ़ायदा होता है। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको बताती हूँ इसके लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत होती है। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है जायफल। क्योंकि आप जानते हो कि हम जब गरम मसाला लेते हैं उसमें भी हम एक जायफल डालते हैं। तो ये जायफल है, एक छुहारा और एक बादाम, और एक और चीज़ चाहिए जो कि बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। आप कोई सा भी एक पत्थर ले सकते हो, मैंने ये लिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताऊंगी कि हम इस दवाई को कैसे बना सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, ये दवा हमें बच्चों को, जब बच्चा 3 मंथ का हो जाता है उसके बाद हमें सर्दियों में इसको बच्चों को देना चाहिए। इसके लिए बच्चों, मैं आपको बताऊं, सबसे पहले हम थोड़ा सा दूध लेंगे और उसको इस पर डालेंगे। फिर हम जायफल लेंगे और उसको ऐसे घिसेंगे। फ्रेंड्स, आपको एक बात का ध्यान रखना है कि हमें जायफल को बहुत थोड़ा ही घिसना होता है, ज़्यादा मात्रा में नहीं, बहुत थोड़ा, क्योंकि ये गर्म रहता है। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने इसे, आप इसे देखिए, इतना देखा आपने, थोड़ा सा इसे हम घिसेंगे, बस थोड़ा सा। उसके बाद हम छुहारा लेंगे और फिर हम उसको घिसेंगे ऐसे। फ्रेंड्स, छुहारा हमें ज़्यादा लेना है क्योंकि ये अच्छा होता है। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको दूध कम लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध और ले सकते हैं। उसके बाद हम बादाम घिसेंगे फ्रेंड्स, ये देखिए। फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसमें बादाम भी घिस दिया है। बादाम भी हमारे बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है। जब आपके बच्चे को दस्त हो जाते हैं तो आप उसे बादाम घिसेंगे तो उसे फ़ायदा होता है। फ्रेंड्स, अब हम इसे एक स्पून में ले लेंगे, इस दवाई को। फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसे स्पून में ले लिया। और फ्रेंड्स, अब आप इसमें थोड़ा सा दूध मिलाइए और इसे पतला कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स जब ये गाढ़ा होता है तो बच्चों को, छोटे बच्चों को पीने में उससे प्रॉब्लम होती है। तो हम इसे थोड़ा पतला कर लेंगे, उसमें थोड़ा सा दूध मिला के। फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसमें दूध डाला और इसे पतला कर लिया। इसे हम अब बच्चे को पिला सकते हैं, वो आसानी से इसको पिलाएंगे। अब मैं आपको बताती हूँ कि हम दुर्गा को ये कैसे पिलाएंगे। चलो फ्रेंड्स, दुर्गा को पिलाते हैं। हाँ फ्रेंड्स, अब देखिए, हाँ, क्या कह रही हो आप? हम अब इस दवा को दुर्गा को पिलाते हैं। दुर्गा, अब आपके दवाई का टाइम हो गया है, लो पियो। देखिए फ्रेंड्स, दुर्गा ने अपनी दवाई को पी लिया है। उसके बाद थोड़ा सा आप इसके ऊपर से दूध पिला दीजिए। दुर्गा, आपको ये दवाई कैसी लग रही है बेटा? बताइए जल्दी। हेलो दुर्गा, हेलो, स्माइल, स्माइल दुर्गा। आपको दवाई कैसी लग रही है? आपको उठना है क्या? फ्रेंड्स, तो आपने देखा, हमने दुर्गा की दवा पिला दी। फ्रेंड्स, आप भी छोटे बच्चों को या तो सुबह या शाम, रात को उन्हें खिला के
सुला दीजिए, क्योंकि ये दिन में एक बार ही खिलाई जाती है। ये आपके बच्चों को सर्दी और जुकाम से में फ़ायदा दिलाती हैं। ओके फ्रेंड्स, आपने देखा हमने दुर्गा की दवा बनाई और उसे पिला दी। फ्रेंड्स, आप भी अपने बच्चों को ये पिलाइए, उन्हें बहुत फ़ायदा होता है। ये देसी नुस्खे होते हैं जो हमारी दादी, हमारी माँ हमें बताती हैं। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, आप दुर्गा को प्यार करते हैं, तो प्लीज़ उसकी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ओके दुर्गा, बाय बोलो। दुर्गा उठना चाहती हैं क्योंकि अब उन्हें बहुत टाइम हो गया। ओके बाय फ्रेंड्स। दवा को बच्चों को माँ के दूध में देना चाहिए। जब आपका बच्चा छोटा है और आप उसे ऊपर का दूध नहीं पिलाती हैं, तो आप इस दवा को माँ के दूध में ही बच्चों को दें, क्योंकि माँ के दूध में ये दवा ज़्यादा असर करती है और माँ का दूध बच्चों के लिए अच्छा भी होता है। और अगर आप इसे ऊपर का दूध पिलाते हो, तो आप इन्हें उस दूध में भी घोल के इस दवा को दे सकते हैं।